गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, द लेसन 3 टाइटल टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग इज फ्लैशिंग ऑन द मोबाइल फोन स्क्रीन बिफोर यू। देयर इज टू सेक्शंस इन दिस लेसन। द फर्स्ट सेक्शन इज टाइटल्ड हिज फर्स्ट फ्लाइट and in the second section there is a story titled Black Aeroplane. So this lesson has been taken from the students of this lesson has been taken from the book First Flight for the students of class 10. In the first section, the story titled His First Flight, this lesson, this story gives a message, gives a lesson to us. Parents mean animals and birds. All love their children. They help them grow, have confidence and courage in themselves to stand on their own feet and face the world boldly. The First Flight is the story of a young seagull who was afraid to fly. He lacked confidence. He thought his wings were too weak to fly. His other brothers and sisters were learning to fly and swim, but he could not muster up courage. His parents, brothers and sisters all leave him alone on the ledge to starve. Perhaps hunger will force him to learn flying, and this happens when he is desperate with hunger. The mother plays a trick and forces him to fly. He enjoys his first flight so much that he even forgets his hunger. Now I try to make you understand in your mother tongue. यह लेसन 3 जो दो सेक्शन में बटा हुआ है, तो फर्स्ट सेक्शन में एक कहानी है जिस कहानी का शीर्षक हिज फर्स्ट फ्लाइट है, और दूसरे सेक्शन में एक कहानी है जिसका शीर्षक ब्लैक एरोप्लेन है। तभी आपको फर्स्ट सेक्शन में निहित कहानी हिज फर्स्ट फ्लाइट आपको पढ़ाया जाएगा, और यह कहानी हमें एक लेसन या सीख देता है कि माता पिता, मनुष्य, पशु व पक्षी सभी अपने बच्चों को प्यार करते हैं। वे अपने बच्चों के बढ़ने में आत्मविश्वास और साहस स्थापित कर अपने पांव पर खड़े होने और संसार का बहादुरी से सामना करने में सहायता करते हैं। द फर्स्ट फ्लाइट एक छोटे समुद्री चिड़िया की कहानी है जो उड़ने से डरता था। उसमें आत्मविश्वास की कमी थी। वह सोचता था कि उसके पंखों में उड़ने की क्षमता नहीं है, सामर्थ्य नहीं है। उसके भाई और बहन उड़ना और तैरना सीख रहे थे, परंतु वह इतनी हिम्मत इकट्ठी नहीं कर पा रहा था।
उसके माता पिता, भाई और बहन सब उसे लेज पर अकेला छोड़ जाते हैं। शायद भूख उसे उड़ने के लिए मजबूर करें। और ऐसा ही होता है, जब वह भूख से हताश हो जाता है तो उसकी माँ उसे चालाकी से उड़ने पर विवश करती है। उसे अपनी पहली उड़ान का इतना आनंद आता है कि वह भूख भी भूल जाता है। नाउ आई स्टार्ट एक्सप्लेनिंग दिस लेसन फर्स्ट फ्लाइट। The young seagull was alone on his ledge. His two brothers and sisters had already flown away the day before. He had been afraid to fly with them. Somehow, when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings, he became afraid. The great expanse of sea stretched down beneath. It was such a long way down, miles down. He felt certain that his wings would never support him. So he bent his head and ran away back to the little hole under the ledge where he slept at night. Even when each of his brothers and his sisters, whose wings were far shorter than his own, ran to the brink, flapped their wings, and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge which appeared to him so desperate. His father and mother had come around, calling to him shrilly, upbraiding him, threatening to let him starve on his ledge unless he flew away, but for the life of him he could not move. छोटा नन्हा सीगल, समुद्री चिड़िया सीगल शिला फलक पर अकेला था। लेज मीन्स शिला, शिला फलक, अन्यरो horizontal shelf projecting up from a wall or here a cliff. तो शिला फलक पर अकेला एक नन्हा सीगल था, उसके दो भाई और उसकी बहन। पहले एक दिन पहले ही उड़कर चले गए थे और वह सीगल और अपने भाई बहनों के साथ, अपने भाइयों और बहन के साथ उड़ने से भयभीत रहा था। समहाउ जैसे तैसे जब वह उसने शिला फलक के किनारे तक एक छोटी सी दौड़ लगाते हुए जब आया, छोटी सी दौड़ जब उसने लगाई और या थोड़ा दौड़ते हुए किनारे तक आया, शिला फलक के किनारे तक, और अपने डैने को फड़फड़ाने का प्रयास किया, प्रयत्न किया, परंतु वह भयभीत हो गया। समुद्र का विशाल फैलाव उसके नीचे फैला हुआ था। यह समुद्र उसके नीचे मीलों मील नीचे फैला हुआ था। उसे विश्वास हो गया था कि उसके डहने उसे कभी सहायता नहीं करेंगे, मदद नहीं करेंगे, इसलिए उसने अपना सिर झुकाया और शिला फलक के नीचे एक छोटे से छिद्र की तरफ दौड़ कर वापस चला गया, जिस क्षेत्र में वह रात को, जहाँ पर वह सोता था। जबकि उसके हर भाई और उसकी छोटी बहन, जिनके डैने
उसके डैने से भी छोटे थे, वो किनारे तक दौड़ कर आते थे और अपने डैनों को, अपने पंखों को फड़फड़ाते थे और उड़ जाते थे। तो अंतरिक्ष में वैसा गोता लगाने की हिम्मत वह जुटाने में विफल हो गया, वह हिम्मत जुटा नहीं सका। जो गोता उसके लिए बहुत ही निराशाजनक मालूम पड़ता था। तो उसके पिता और उसकी माँ, उसके माता पिता उसका चक्कर लगाते थे और उसे बड़े ज़ोर से पुकारते थे, अपब्रेडिंग हम यानी स्काउल्डिंग हम चाइडिंग हम, उसे डांटते थे और उसे धमकी भी देते थे कि जब तक अनलेस ही फ्लू अब, जब तक तुम नहीं उड़ोगे तब तक तुम इस शिला फलक पर भूखे मरोगे। लेकिन अपनी जान की खातिर भी वह वहाँ से नहीं हिला। That was 24 hours ago. Since then, nobody had come near him. The day before, all day long, he had watched his parents flying about with his brothers and sister, perfecting them in the art of flight, teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. He had, in fact, seen his older brother catch his first herring and devour it, standing on a rock while his parents circled around raising a proud cackle. And all the morning, the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him with his cowardice. 24 घंटे हो गए थे, 24 घंटे बीत गए थे, तब से उस सीगल के पास कोई नहीं आया था। और एक दिन पहले यानी सारा दिन उसने अपने भाई बहनों के साथ अपने माता पिता को उड़ते हुए उड़ान की कला में उन्हें पारंगत करते हुए लहड़े के ऊपर कैसे उड़ें यह उन्हें सिखाते हुए तथा मछली के लिए गोता कैसे लगाए यह उन्हें सिखाते हुए उसने देखा था। वास्तव में उसने अपने बड़े भाई को अपनी पहली मछली पकड़ते हुए और चट्टान पर खड़े होते हुए इसे निगलते हुए देखा था, जबकि उसके माता पिता उसके भाई के चारों तरफ चक्कर लगाते थे, गर्व से चिल्लाते थे। सारी सुबह सारा परिवार सामने की चट्टान एक बड़े पठार पर घूमते थे, सामने के चट्टान पे, और उसके कायरता के लिए उसे उस पर व्यंग कसते थे। द सन वॉज नाउ असेंडिंग द स्काई ब्लेजिंग ऑन हिज लिज दैट फेस्ड द साउथ। ही फेल्ट द हीट बिकॉज ही हैड नॉट ईटन सिंस द प्रीवियस नाइट फॉल। सूरज आकाश में चढ़ता जा रहा था और उसके सिला फलक पर तेज धूप पड़ रही थी, मैंने उसके शिला फलक को और तप्त कर रही थी, तप्त हो रही थी धूप में, यानी वह सूरज उसके शिला फलक को तप्त कर रही थी जो शिला फलक दक्षिण की तरफ थी। उसने गर्मी महसूस की क्योंकि उसने पिछली रात से
कुछ खाया नहीं था। ही स्टेप्ड स्लोली आउट टू द ब्रिंक ऑफ द लेस एंड स्टैंडिंग ऑन वन लेग विद द अदर लेग हिडन अंडर ही विंग ही क्लोज्ड वन आई देन द अदर and pretended to be falling asleep. Still, they took no notice of him. He saw his two brothers and his sister lying on the plateau, dozing with their heads sunk into their necks. His father was preening the feathers on his white back. Only his mother was looking at him. He was standing on a little high hump on the plateau, her white breast thrust forward. Now and again, she tore at a piece of fish that lay at her feet and then scraped each side of her beak on the rock. The sight of the food maddened him. How he loved to tear food that way. Scraping his beak now and again to wet it. वह शिला फलक के किनारे तक धीरे धीरे कुछ कदम बढ़ाया और अपने डैने के नीचे दूसरे पैर को छिपाकर एक पैर पर वह खड़ा हो गया। उसने एक आंख बंद कर ली और तब दूसरी आंख और तब उसने सो जाने का बहाना किया। फिर भी उन लोगों ने उस पर ध्यान नहीं दिया। उसने अपने दो भाइयों और अपनी बहन को अपनी गर्दन में अपने सिर को डुबोकर पठार पर ऊँघते हुए पड़े हुए देखा। उसके पिताजी अपने सफ़ेद पीठ पर के पंख को ठीक कर रहे थे। हाँ, अपनी चोंच से अपने पंख को अपने पंख के बालों को सवार रहे थे। अपने पीठ पर के पंख को बालों को पंख को बालों को पंख के बालों को सवार रहे थे उसके पिता। और केवल उसकी माँ उस सीगल को गौर से देख रही थी। वह पठार पर एक पठार के एक ऊंचे स्थान पे उभरे हुए स्थान पे ऊंचे स्थान पे खड़े थी और उसकी सफ़ेद छाती आगे की तरफ निकली हुई थी। बार बार वह एक मछली का एक टुकड़ा फाड़ते थे, चीरते थे। जो मछली का टुकड़ा उसकी माँ के पैर के नीचे पड़ा हुआ था, तब वह अपनी उसकी माँ अपनी चोंच के हर साइड को साफ़ करते थे। चट्टान पे उसको शार्पनिंग कर उसको खुरच कर चट्टान पे उसे तेज करते थे, साफ़ करते थे। और भोजन का यह नज़ारा भोजन के इस नज़ारे ने उस नन्हे छोटे सीगल को पागल कर दिया कि कैसे वह उस तरह से जिस तरह से उसकी माँ चीटती है फाड़ती है इसी तरह से किस तरह वह उसे उस भोजन को वो चीड़ना पसंद करता था। अपने चोंच को साफ़ कर कर के अपने चोंच को शार्पनिंग माने तेज कर कर करके चट्टान पर रगड़ के अपने चोंच को कैसे वह तेज करता था
और अपनी चोंच को तेज करके वह भोजन को कैसे वह फाड़ता था। गा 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 ही क्राइड बेगिंग हर टू ब्रिंग हिम सम फूड। गा कोल आ शी स्क्रेम्ड बैक ड्राइसिवली बट ही केप्ट कोलिंग प्लेंटिवली एंड आफ्टर अ मिनट और सो ही अटर्ड अ जॉयफुल स्क्रीम। हिज मदर हैड पिक्ड अप अ पीस ऑफ द फिश एंड वॉज फ्लाइंग अक्रॉस टू हिम विद इट। ही लीन्ड आउट ईगरली टैपिंग द रॉक विद हिज फीट ट्राइंग टू गेट नियर टू हर एंड शी फ्लू अक्रॉस। बट वेन शी वॉज जस्ट अपोजिट टू हिम शी होल्टेड हर विंग्ड मोशनलेस द पीस ऑफ फिश इन हर बीक ऑलमोस्ट विद इन रीच ऑफ हिज बीक। ही वेटेड अ मोमेंट इन सरप्राइज वंडरिंग व्हाई शी डिडंट कम नियरर एंड देन maddened by hunger he dived at the fish with a loud scream he fell outwards and downwards into space then a monstrous terror seized him and his heart stood still he could hear nothing but it only lasted a minute. The next moment, he felt his wings spread outwards. The wings rushed against his breast feathers, then under his stomach, and against his wings, he could feel the tips of his wings cutting through the air. He was not falling headlong now. He was soaring gradually downwards and outwards. He was no longer afraid. He just felt a bit dizzy. Then he flapped his wings once and he soared upwards. Ga, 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 kol ah. His mother swooped past him, her wings making a loud noise. He answered her with another scream. Then his father flew over him, screaming. He saw his two brothers and his sister flying around him, curveting and banking and soaring and diving. Ga ga ga. उसने अपनी माँ से भोजन लाने हेतु तो याचना करते हुए पुकारा तो उसकी माँ ने भी वापस उसी ढंग से जवाब दिया गा कोला। लेकिन वह व्यथित होकर निराश होकर हताश होकर अपनी माँ को पुकारता रहा। एक या दो मिनट बाद वह खुशी से चिल्ला उठा। उसकी माँ ने मछली का एक टुकड़ा उठाया और इस टुकड़े के साथ वह उड़कर उसके पास आ रही थी। वह आगे की तरफ झुका बड़ी उत्सुकता से और अपने पैरों से चट्टानों को थपथपाया और अपनी माँ के निकट और निकट होने का उसने प्रयास किया, जैसा कि उसकी माँ उसके पास उड़कर आ रही थी। लेकिन जब ठीक उसके सामने उसकी माँ थी तो उसकी माँ रुक गई। उसकी माँ के डैने बिल्कुल मोशनलेस गतिहीन हो गए, रुक से गए और मछली का टुकड़ा उसकी माँ की चोंच में मछली का टुकड़ा लगभग
उस सीगल की चोंच के पहुंच के अंदर था, तो उसने आश्चर्य से एक क्षण प्रतीक्षा की, यह सोचते हुए कि उसकी माँ और निकट क्यों नहीं आती है। और तो वह भूख से पागल होकर उसने मछली पर डुबकी लगा दी, वो मछली पर उसने गोता लगा दिया। एक बड़ी चीख, बड़े जोर की चीख के साथ वह अंतरिक्ष में बाहर की ओर और नीचे की तरफ गिरा। तब एक राक्षसी भाई ने उसे पकड़ लिया और उसका दिल थम सा गया मालूम पड़ा, लगा कि उसका दिल बिल्कुल रुक गया। वह कुछ नहीं सुन सकता था और यह स्थिति मात्र एक मिनट तक रही। दूसरे क्षण उसने महसूस किया कि उसके डैने बाहर की तरफ फैल गए, उसके पंख बाहर की तरफ फैल गए और हवा इसके छाती के पंखों में लगती थी, उसकी हवा उसके छाती के पंखों से टकराती थी, उसके पेट के नीचे से हवा टकराती हुई महसूस होती थी और उसके डैनों से भी हवा टकराती थी। वह डैनों के छोर उसने वह महसूस कर सकता था कि उसके डैने के छोर हवा को काट रहे हैं। वह सिर के बल नहीं गिर रहा था, वह धीरे धीरे ऊपर नीचे, ऊपर की ओर नीचे की ओर उड़ रहा था, उछल उछल कर उड़ रहा था। अब वह ज़्यादा भयभीत नहीं था। उसने थोड़ा सा चक्कर तो महसूस किया, तब उसने अपने डैने फड़फड़ाए फिर वह ऊपर की ओर उड़ा। गा कोल गा कोल गा गा गा, तो उसकी माँ भी उसके ऊपर उसके बगल से उड़ते हुए गुजरी। उसकी माँ के डैने बड़े जोर से साय साय की आवाज़ करते हुए कर रही थी उसकी माँ के डैने, और वो माँ अपने डैने से हवा को चीरते हुए उसके ऊपर से गुजरी। तो उसने अपनी माँ का जवाब उसी चीख के साथ दिया खुशी से। तब उसके पिता खुशी से चिल्लाते हुए इसके ऊपर उड़ान भरे। तब उसने अपने भाइयों को और अपनी बहन को इसके चारों तरफ उड़ते हुए देखा, फुदक फुदक कर उड़ते हुए देखा, आरी तिरछे उड़ते हुए देखा, सोरिंग छलांग लगाते हुए उड़ते देखा, गोता लगाते हुए देखा अपने भाइयों और बहन को। देन दिस वीडियो इज गेटिंग लॉन्ग, सो आई ड्रॉप इट एंड आई अपलोड द रेस्ट इन अदर वीडियो। थैंक्स।